आप सभी को सबसे पहले हाथ जोड़ के राम राम। स्विफ्ट गाड़ी में है ना, ब्रेक की प्रॉब्लम थी। जब ब्रेक मारती थी ना तो अच्छी तरह से पकड़ नहीं कर रही थी, तो उसके लिए देखो इसके अंदर है ना ये लाइनें पड़ गई थी भाई। यहाँ दिखाओ खान भाई, ये जो देख रहे हो ना आप डिस्क पे ये लाइन पड़ गई है, तो इससे हमारे ब्रेक पैड है ना अच्छी तरह से ग्रिप नहीं कर पाते। इसलिए हमने इसको एक को तो हमने ये फेस करवा दिया है। देखो देख रहे हो ना आप, इसको तो हमने फेस करवा दिया है। ये ज़्यादा कटी हुई थी, इसको हम चेंज कर देंगे और ये आपको ओरिजिनल डालनी है। ये देखो बिल्कुल ओरिजिनल है ये, हम इसको डाल देंगे। ये एक हम नहीं डाल देंगे इसके अंदर। देख रहे हो ना, ये बिल्कुल ओरिजिनल है। तो ये ऐसे प्लेन होनी ज़रूरी है भाई। ये लाइनें पड़ जाती हैं तो ब्रेक पैड हमारे अच्छी तरह से ग्रिप नहीं कर पाते। साथ में आपको पीछे वाले भी चेक करने ज़रूरी हैं। पीछे आओ, मैं पीछे भी दिखाता हूँ आपको क्या दिक्कत थी। पीछे के हैं, ये देखो आप पीछे की साइड में, ये पीछे की साइड में क्या है, ये देख रहे हो ना आप कचरा। ये देखो ये देखो, ये थोड़ा नहीं है भाई, बहुत ज़्यादा है इसके अंदर। ये देखो देख रहे हो ना, जब ये पहिया ऐसे घूमता है और हम ब्रेक मारते हैं ना तो ये वाला कचरा हमारे इस ब्रेक पैड और इसके बीच में आ जाता है। ये देखो कितना है, देख रहे हो ना आप, ये इसके बीच में आ जाता है, तो ये भी ग्रिप नहीं बनने देगा। तो आपको जब ब्रेकों की प्रॉब्लम हो तो आपको ये चारों टायर ऐसे खोल लेने हैं। देख रहे हो ना, बिल्कुल गाड़ी को ऐसे खोल लेना है चारों को। तो आपको ये भी साफ, ये खाली सफाई करनी है इनकी आपने। ये देखो ब्रेक लेदर है हमारे वो ठीक हैं, लेकिन हमने ये कचरा बिल्कुल साफ करना ज़रूरी है। फिर नहीं ये ग्रिप नहीं बनने देता। ब्रेक मारते हैं ना तो उस तरह से गाड़ी रुकती नहीं जैसे रुकनी चाहिए। ठीक है, तो आपको भी ऐसे ही साफ करके डाल देना है ये। ठीक है, अब हम इनको सफाई करके इनको फिट करते हैं और आगे नए लेदर डालेंगे और बिल्कुल ओरिजिनल ब्रेक पैड डालेंगे हम इसके अंदर। ठीक है, ब्रेक पैड भी ओरिजिनल डाल देने और ब्रेक पैड कम घिसेंगे। अगर ये ऐसे रहेंगे ना तो ब्रेक पैड भी कम घिसेंगे और ब्रेक की पकड़ भी बढ़िया बनेगी। फिर देखना गाड़ी बिल्कुल अच्छी तरीके से रुकेगी, बिल्कुल जैसे ब्रेक मारोगे तो पकड़ करेगी। ये पकड़ नहीं करने देती भाई, ये लाइन पड़ जाती है। और ये जो ब्रेक लेदर है ना हमारे, ये जल्दी घिस भी जाते हैं, इसी वजह से जल्दी घिसते हैं और साउंड भी क्रिएट करते हैं ये। ठीक है, तो आपको ब्रेक की प्रॉब्लम हो तो ऐसे चारों टायर खोल लेने हैं, जो दिक्कत लगे वो कर लेना है। ये देखो, ठीक है, बिल्कुल ऐसे थोड़ा तरीके से काम करना है भाई, मज़ा आएगा फिर। देखो देख रहे हैं जैसे सारा सामान नया डाल दिया हो, लेकिन नया नहीं है, ये पुराना ही है। आपको इनको साफ करके लगाना होता है पीछे ड्रम को। अगर आप इसको साफ नहीं करोगे तो वही फिर ब्रेक की अच्छी तरह पकड़ करने वाली बात नहीं रहती, फिर मज़ा नहीं आता ब्रेकों में। तो आपको भी बिल्कुल ऐसे क्लीन करके लगानी है ये चीज़ें। ठीक है, और इसको ड्रम को भी अच्छी तरह साफ करना है। देखो इसमें रेग मार मार के बिल्कुल इसको भी अच्छी तरह का दस्ता साफ कर लेना है। अब इसमें कचरा नाम की चीज़ नहीं है, अभी मज़ा आएगा। ये देख रहे हो ना, बिल्कुल नए के जैसा निकला है दोनों साइड से। ये देखो थोड़ी धूप है भाई, ये देख लो। ठीक है, ऐसे साफ करके लगाना आपने। ये देख रहे हो ना, कहीं भी कचरा नहीं है। आगे हमने नई डिक्सी डाल दी। ठीक है, नए ब्रेक पैड हो गए। तो ब्रेक का काम करना है तो साफ़ सफाई के साथ अच्छी तरीके से करना है। ठीक है, ये इस साइड की हमने ग्राइंड करवा दी थी। ठीक है, तो आपको भी एक बार चेक करना है इसी तरीके से। ओके दोस्तों, राम राम।